दोस्तों क्या होगा अगर मछलियों की बारिश होने लग जाए? पैसा ही पैसा होगा। हाँ भाई, पैसा ही पैसा होगा। तो भाई नए हो तो एक वीडियो को लाइक जरूर कर देना और एक सब्सक्राइब भी कर लेना। चलिए बताता हूँ। पिछले 100 वर्षों से हर साल होंडुरस के छोटे से शहर यूरो ने बहुत ही अजीब मौसम का अनुभव किया है। आमतौर पर मई या जून में होने वाली मछलियों की बारिश एक वार्षिक मौसमी घटना है जिसने भयंकर तूफान के मद्देनजर शहर की सड़कों पर आसमान से बरसती मछलियों की बारिश, जानवरों की बारिश जैसा कि इस घटना को आमतौर पर जाना जाता है। सदियों से इसकी रिपोर्टिंग भी की जा रही है, लेकिन इस घटना का कोई भी पता नहीं कर पाया। यहाँ तक कि साइंटिस्ट तक पता नहीं कर पाए। अगर आप वहाँ पे होते तो क्या करते? मैं तो भाई बिजनेस खोल लेता यार। क्या आपको मछली खाना पसंद है? एक बार कमेंट करके जरूर बताना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।